हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय कुकिंग चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही आसान, बहुत ही हाइजीनिक मायोनीज़, घर का बना मायोनीज़। इसके लिए देखिए हमें सिर्फ टोटल 5 चीज़ें चाहिए। सबसे पहले चाहिए हमें 1 कप कुकिंग ऑयल, 1 अदद अंडा, 1 चम्मच हमें चाहिए 1 चम्मच हमें चाहिए नमक, 1 चम्मच हमें चाहिए चीनी और हमें चाहिए 1 चम्मच लेमन जूस। अगर लेमन जूस अवेलेबल ना हो तो आप सिरका इस्तेमाल कर सकते हैं। व्यूअर्स, सबसे पहले हम अब लेंगे एक ब्लेंडर जग। इसमें हम डालेंगे सबसे पहले 1 अदद अंडा तोड़ के हम इसमें डालेंगे अंडा। हमने डाला अंडा, इसमें डाला ये ½ टीस्पून नमक, 1 चम्मच चीनी, ये 1 चम्मच लेमन जूस ये हमने इसमें ऐड कर दिया और ये 1 कप कुकिंग ऑयल है जो हम थोड़ा थोड़ा करके टाइम टू टाइम इसमें ऐड करेंगे। इसको 2 से 3 मिनट हम लोगों ने ब्लेंड करना है, लेकिन वक्त के साथ थोड़ा सा टाइम ऊपर या नीचे कर सकते हैं। अभी हम अपना जग ब्लेंडिंग प्रोसेस स्टार्ट करें। 1 2 3 थोड़ा और हम इसमें ऐड करेंगे। इसको हमने तब तक ब्लेंड करना है जब तक मायोनीज़ वाला थिक इसका टेक्सचर ना बन जाए। ये हम अपने बचा हुआ जितना भी कुकिंग ऑयल था हमने सब इसमें ऐड कर दिया। हमारा 1 कप पूरा हो गया। ये हम एक दफ़ा फिर से इसको स्टार्ट करेंगे और व्यूअर्स, ये हमारा तैयार है। ये देखिए हमारा मायोनीज़ बिल्कुल तैयार है। इसका टेक्सचर, इसका टेस्ट, बिल्कुल मायोनीज़ रेडी है हमारा होममेड मायोनीज़। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। व्यूअर्स, ये हमने डिश आउट कर लिया है। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका, कितना मज़ेदार। ये आप टेस्ट करेंगे तो आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा। ये देखिए, यमी, डिलीशियस। ये आप खाएंगे बिल्कुल बिल्कुल बाहर वाला टेस्ट है और बहुत ही डिलीशियस है, बिल्कुल ओरिजिनल टेस्ट है। व्यूअर्स, रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो हमारी वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।